क्या आपने कभी सोचा है कि अगर अंतरिक्ष बोल सकता तो उसकी आवाज कैसी होती? अंतरिक्ष, जहां न हवा है और न कोई शोर, पूरी तरह से शांत माना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, इस शून्य में भी कुछ ऐसी आवाजें हैं जिन्हें सुना जा सकता है। असल में अंतरिक्ष एक वैक्यूम है और यहाँ ध्वनि तरंगें यात्रा नहीं कर सकती, लेकिन वैज्ञानिकों ने स्पेस में मौजूद रेडियो वेव्स को रिकॉर्ड करके उन्हें साउंड वेव्स में बदल दिया है। तो चलिए सुनते हैं अंतरिक्ष की उन रहस्यमयी आवाजों को।